शीशे तक दिल मेरा पत्थर का जवाना था, दिल टूट गया। मेरा इन हुस्न के जलवों में मेरा जोश उड़ा डाला है फंता। जब चोट लगी ऐसी दिल टूट ही जाना था। मेरा इन हुस्न के जलवों में मेरा जोश उड़ा डाला, दिल टूट ही जाना था। मेरा इन हुस्न के जलवों में मेरा जोश उड़ा डाला। दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाने की कोशिश करना और चैनल पे सब्सक्राइब करना, लाइक करना और अच्छी अच्छी वीडियो बनाए दे। इस पे भी लाइक करना है, चैनल पे भेजना है। और मेरी आवाज़ सुनना, आप दूसरी वीडियो का इंतज़ार करें, लाइक मेरी आवाज़ सुनना, इससे फिर दूसरी वीडियो बनाए दे, ये सुनना। मेरे दोस्तों भाइयों, आधे तक भेजना है ये। और अभी तक मैं बोल पा नहीं पा रहा हूँ। अभी तक तो मैं बोल पा नहीं पा रहा हूँ। आगे बोलने दे। जब चैनल पर जाए दे, जब वीडियो पहुँच जाएगी थोड़ी बहुत वो आ जाएगी, चैनल चल जाएगा अच्छी तरह। जब फिर चैनल चल जाएगा, इसके बाद बोलने दे और अच्छी अच्छी वीडियो मिलेगी आपको। ये सुनना है, फिर हमसे बतलाना है, कमेंट में बतलाना है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और भाइयों, बहुत बढ़िया लड़का हूँ, बहुत ही बढ़िया लड़का है मैं, ऐसी बात नहीं है। अभी चैनल हमने बनाया है, नया ताज़ा। इससे और सुनाता हूँ मैं, इसे आगे भेजने की कोशिश करना है भाई जाना। दोस्तों, हम और भी अच्छी अच्छी वीडियो बनाए दे, ये भी आपको सुनना है। और अभी इस पे कॉन्सेप्ट करें। और भाइयों, मेरा नाम फरमान है। आप मेरे चैनल को देखते हैं, आप मेरे चैनल को देखते हैं और इसके बाद हमसे बतलाते हैं। आवाज़ पे ध्यान मत दो हमारी, आवाज़ पे ध्यान मत दो हमारी, आवाज़ तो ऐसी है, आवाज़ तो मेरी ऐसी है बस। ऊपर वाले काम चल रहा जो है, ऊपर वाले ने बना दिया है भाई जानो। अब बता क्या करें। अब बतलाते रहे, दलीप शरीफ आदमी है हम। उस चैनल पे भेजने की कोशिश करना।